बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट पश्चिमांचल 7 जिला को वर्षा वार्निंग सेपटे नुआ वर्ष में पुणी एक बंगोपसागर लघुचाप नहीं संभावना तेज जाना संपूर्ण अपडेट कौन सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर चैनल नुआ ही भिड देखुं पूर्व केवि भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेबे पश्चिमांचल प्रभाव में आज और आसंता काली राज्यर किसी स्थान में वर्षा होवार संभावना रही पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना प्रदान कर पश्चिम उत्तर ओडिशा केतेक अंचल हालकू मध्यम धरण वर्षा होवार संभावना रही पूर्व 3 दिन धरी राज्य में लगातार अदिनिया वर्षा लगी रही राज्य में अदिनिया वर्षा फसल नष्ट करथिबा बेले एबे चाषी चिंता बढ़ी जाइए तेज एपटे 2 दिन सुखिला पाग रहिबा परे आज राज्य में पुणी थे वर्षा देखा संभावना रही राति बदली पर पाग आज और आसंता काली राज्यर किसी स्थान में वर्षा नहीं संभावना रही भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करपटे राज्य को पुणी डराऊँच आउ एक लघुचाप नुआ वर्ष में पुणी लघुचाप सृष्टि नहीं संभावना राज्यर विभिन्न अंचल में वर्षा छाड़ा पर शीतर प्रकोप वृद्धि पाइब 30 तारिख बेलू राज्य में रातिर तापमात्रा कमिबा सहित शीत बढ़ नववर्ष बेलू राज्य में शीतर प्रकोप अधिक होवार संभावना रही पाणीपाग विभाग पक्षर पूर्वानुमान कर पाणीपाग विभाग आकलन अनुसार आज बरगढ़ बलांगीर नुआपड़ा झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ सोनपुर और संबलपुर में भारी वर्षा होवार संभावना रही बाकी अंचल में आज पाग शुक्ला रही पाणीपाग विभाग कही सेपरी आसंता काली सुंदरगढ़ केन्दुझर झारसुगुड़ा कंधमाल और कलाहांडी में वर्षा होवार संभावना रही सेपटे 3 तारिख पुणी एक लघुचाप 1 रु बढ़ शीत नववर्ष बढ़ शीत उपकूल ओडिशा समेत अभ्यंतरण ओडिशा रे शीत बढ़े बोली पूर्वानुमान कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र आसंता 2 दिन पर्यंत रातिर तापमात्रा कौन परिवर्तन होवार संभावना नथिबा बेले पर 2 रु 4 डिग्री पर्यंत तापमात्रा कमिबा नहीं पूर्वानुमान कर प्रबल जाड़ सहित घन कुहुड़ी कर अस्तव्यस्त 24 घंटा मध्य नवरंगपुर बलांगीर बरगढ़ सोनपुर झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ कलाहांडी मयूरभंज केन्दुझर संबलपुर और नुआपड़ा हालकारु मध्यम धरण वर्षा होवार संभावना रही सेपरी 31 तारिख अभ्यंतरण ओडिशा कलाहांडी कंधमाल संबलपुर बरगढ़ सुंदरगढ़ समेत किसी जिले में तापमात्रा कमिब पर उपकूल ओडिशार अधिकांश जिले में तापमात्रा कमिबा नहीं आकलन कर